ये देखें नाज़रीन, यहाँ पे ग्रेडर लगा हुआ है जो कि सफाई कर रहा है और ये ग्रेडर लेवल करके देगा। फिर उसके बाद इसकी अच्छे से कंपैक्शन भी की जाएगी। ये देखिए जी, ये चीज़ रोड में नहीं होनी चाहिए। ये स्लश पॉइंट है। ये देखें नाज़रीन, ये स्लश पॉइंट है।